तो गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो A57 फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे मोनो ऑडियो सेटिंग देख सकते हैं, यह सेटिंग बंद होता है तो इसको ऑन करते ही आपका ओप्पो A57 फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और ऐसे ही और दो इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको आपको करना है। उसके बाद आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा गारंटी के साथ मैं आपको कहता हूँ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सेटिंग आपको कहाँ मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद इसके लिए आपको आना है अपन फ़ोन के सेटिंग में। तो चलिए फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद आपको सबसे पहले साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। देन आपको मीडिया को फुल करना है। देन आपको नीचे आना है, इंपॉर्टेंट सेटिंग रियल साउंड टेक्नोलॉजी पर आपको क्लिक करना है। देन आपको रियल HD साउंड को ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पर 4 ऑप्शन है, स्मार्ट, मूवी, गेम, म्यूजिक। नॉर्मल आप स्मार्ट पर छोड़ सकते हैं। यदि आप मूवी देख रहे हैं तो मूवी कर सकते हैं। यदि आप कोई गेम खेल रहे हैं तो गेम पे कर सकते हैं। यदि आप कोई म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पे कर सकते हैं। अगर आप इसे स्मार्ट पर छोड़ देंगे तब भी आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर साउंड इफेक्ट लिखा है खुद। तो फर्स्ट सेटिंग करने के बाद आपको बैक आना है। अब आपको आना अपन फ़ोन के एडिशनल सेटिंग में। आप एडिशनल सेटिंग में आने के बाद एसबिलिटी पर क्लिक करना है। देन आपको तीसरे नंबर पर आ जाना है। यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो दिखाई देगा तो यह सेटिंग बंद होता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है तो इसको आपको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करते ही आपका ओप्पो A57 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इसको करने के बाद अब आपको बैक आना है। तीसरा सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। दोबारा एडिशनल सेटिंग में आना है। देन आपको नीचे डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाकर वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। चलिए नीचे आ जाते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको सेटिंग दिखाई देगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। यही आपको तीनों सेटिंग करना है। यह तीनों सेटिंग करते ही आपका स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, चाहे आपका साउंड एकदम स्पीकर फट गया होगा तब भी ठीक हो जाएगा। तो बस आपको यह 3 सेटिंग आपको ऑन कर लेना है। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।